5 4 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 कमर पे हाथ 1 2 3 4 5 6 7 8 रिवर्स 8 7 6 5 4 3 2 1 अब बॉडी को मूव करना है 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 बैंड पोजिशन 1 2 3 4 5 6 7 8 रिवर्स 8 7 6 5 4 3 2 1 लास्ट एक्सरसाइज क्लैपिंग वाला एक स्वर में आवाज आना चाहिए ठीक है 1 2 3 4 5 6